हाय गाइस, तो आज हम लोग बना रहे हैं ये पूरी और चना। तो गाइस देखिए, अभी हम लोग ने पूरी अभी तेल गरम हो रहा है, उसके बाद हम लोग इसमें छान लेंगे। यहाँ पे देखिए आप, हमने बहुत सारे हेलो गाइस, तो आज हम लोग बना रहे हैं कुलिया चौका में खाना। और अभी हमने छोटा मिनी साइज पूरी बेला है और अब हम इसे यहाँ हम गरम कर रहे हैं और अब हम इसमें डालेंगे यहाँ पे हटो। यहाँ पे हमारा और भी सामान है, यहाँ पे थोड़ा पत्थर है और ये वो चीज़ जिसे हम लोग पूरी बना रहे हो।